आज ना मेरा स्कूल जाने का बिल्कुल भी मन नहीं कर रहा था, लेकिन मम्मी ने घर पे रुकने ही नहीं दिया। मुझे जबरदस्ती स्कूल भेज दिया। फिर क्या, मुझे मजबूरी में जाना पड़ा। लेकिन जो स्कूल में हुआ वो तो मैंने सोचा भी नहीं था। तो हुआ ये, एक्चुअली में हमारी साइंस वाली मैडम ना बड़ी खड़ूस, वो ना क्लास में घुसते ही पढ़ाना शुरू कर देती हैं। पर आज उन्हें पता नहीं क्या हो गया था, आते ही बोली आज हम पढ़ाई नहीं करेंगे, मस्ती करेंगे। मैं भी सोच में पड़ गई कि आज ना तो टीचर्स डे और ना ही मैम का बर्थडे, फिर ये इतना खुश क्यों है। फिर उन्होंने बॉयज एंड गर्ल्स की टीम बनवाई और अंताक्षरी खिलवाई और हम लोगों से जोक्स और गाने भी सुने। तभी मैम अचानक से बोली कि क्लास में जो बेवकूफ है वो खड़ा हो जाए। तो ना मेरे क्लास का सबसे सीधा लड़का खड़ा हो गया बड़ी मासूमियत के साथ। पूरी क्लास ये देखकर उस पे हंसने लगी। तो मैडम उससे बोली क्या तुम बेवकूफ हो? तो वो लड़का बोला